अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल हानिया's वर्ल्ड। दोस्तों, मेरी जो क्रिसमस ब्रेक है या विंटर वेकेशंस जो है वो शुरू हो गई है और आज हम लोग विंटर वेकेशंस का जो वीकेंड आया है, हम लोग आए हैं आज डेलावेयर म्यूज़ियम ऑफ नेचर एंड साइंस। और मुझे साइंस खुद भी मैं बहुत ज़्यादा, मेरा वन ऑफ माई फेवरेट सब्जेक्ट है साइंस, और ये म्यूज़ियम है रिलेटेड टू नेचर एंड साइंस। तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कि ये देखने के लिए कि अंदर कौन कौन सी चीज़ें हम लोग आज एक्सप्लोर करेंगे। तो लेट्स गो इनसाइड एंड फाइंड आउट। तो ये थी एंट्रेंस, और एंट्रेंस पे इन्होंने वेलकम साइंस भी लगाए हुए थे, और एंट्रेंस को इन्होंने पूरा एक्वेरियम की थीम दी हुई थी। और ये जो भी आप लोगों को क्लैम नज़र आई है, इट्स एन एक्चुअल क्लैम प्रिजर्व्ड, और इसके नीचे लिखा हुआ भी था दैट क्लैम प्रिजर्व फ्रॉम पता नहीं दिस ईयर। और यहाँ पे बच्चों की भी एक्टिविटीज़ थी, डिफरेंट पजल्स थी, ये वाली पजल्स थी और जिक्सॉ पजल्स थी। और जैसे एटम्स को एक्सप्लोर करने के लिए, जैसे छोटे बच्चों को जैसे नॉलेज और ज़्यादा देने के लिए यहाँ पे विजुअल एक्टिविटीज़ थी एटम्स से रिलेटेड और साइंटिफिक और चीज़ों से रिलेटेड, क्योंकि ये म्यूज़ियम साइंस एंड नेचर के हवाले से था। और इन्होंने पूरे एनिमल्स के और सहारा डेजर्ट के एंड द आर्कटिक के इन्होंने डिफरेंट सेक्शंस बनाए हुए थे। वहाँ पे एनिमल्स की एक्चुअल प्रिजर्व्ड बॉडीज़ इन्होंने रखी हुई थी और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। ये जैसे आप देख रहे हैं, दिस इज़ द आर्कटिक टंड्रा सेक्शन, और पीछे जो सहारा डेजर्ट था, और आगे रेप्टाइल्स और फॉरेस्ट्स के भी सेक्शंस मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। यहाँ पे डायनासोर्स का भी सेक्शन था, और ये अफ्रीकन सवाना का सेक्शन भी था। और इसके अंदर बच्चों के लिए भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ थी, और एनिमल्स की स्किन्स को भी इन्होंने साथ में लगाया हुआ था ताकि आप फील करके देख सकें कि कौन से एनिमल की कौन सी स्किन कैसे फील करती है। और उन्होंने स्क्रीन्स भी दी हुई थी जिनके अंदर आप डिफरेंट एनिमल्स को रिसर्च भी कर सकते थे। इट वॉज़ वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी fun. और कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ एनिमल्स होते हैं जिनकी स्पीशीज़ जो होती है वो सेम होती है, बट दे आर एक्चुअली डिफरेंट। जैसे बहुत सारे लोग जो हैं वो हाइनास और फॉक्सेस को मिक्सअप कर लेते हैं बिकॉज दे लुक लाइक देर द सेम, बट दे आर एक्चुअली टू डिफरेंट काइंड्स ऑफ एनिमल्स। तो यहाँ पे जैसे कि और भी हाँ ऐसी स्पीशीज़ होती हैं जिनको हम मिक्सअप कर लेते हैं, तो उसके लिए उन्होंने ये एक्चुअल स्किन्स दी हुई थी, बट दे वर ऑल क्लीन्ड। और यहाँ पे आप फील कर सकते थे कि उन एनिमल्स की स्किन्स एक दूसरे से कैसे डिफरेंट है और आप उनको कंपेयर कर सकते थे। और जितने भी एनिमल्स उन्होंने डिस्प्ले किए हुए थे, उसके नीचे उन्होंने एक बोर्ड लगाया हुआ था जिसके ऊपर उस एनिमल के बारे में फैक्ट्स थे, उसके लाइफ स्पैन थी, उसकी हैबिट्स, उसकी मेजर जो ईटिंग हैबिट्स वगैरह, और वो कैसे रहता है पैक्स में या अलोन, वो सारी इन्फॉर्मेशन भी लिखी हुई थी। सो इट वॉज़ वेरी इंटरेस्टिंग। और ये सेक्शन सारे एक्सटिंक्ट मरीन रेप्टाइल्स और मैमल्स और एनिमल्स सच एज डायनासोर्स के बारे में था। और ये जो भी आप लोगों को स्क्रीन नज़र आ रही है, ये ऐसी स्क्रीन थी कि आप इस पे जाके सेलेक्ट कर सकते थे स्पेसिफिकली कि आपको किस रेप्टाइल या मैमल के बारे में और इन्फॉर्मेशन चाहिए थी। और ये विजुअल इफ़ेक्ट्स के साथ बहुत अच्छे तरीके से आपको सारे उस रेप्टाइल के बारे में इन्फॉर्मेशन दे रहा था। और अभी जो मैंने उसको सेलेक्ट किया था वो था मेजोसॉरस, एंड इट used to be one of the largest marine reptiles to exist in the past. और ये जो भी आप लोगों को छोटा सा फ्रॉग नज़र आ रहा है, दिस इज़ द ब्लू पॉइजन डॉट फ्रॉग, एंड इट इज़ सो टाइनी बट इट इज़ सो पॉइजनस दैट इट कैन किल अ ह्यूमन बीइंग इन लेस देन 10 minutes. और यहाँ पे ये एनिमल्स रियल नहीं थे, दे वर ओनली फॉर डिस्प्ले, लेकिन इन्होंने उसका हैबिटेट और उसकी जो सराउंडिंग्स थी और उसको ऐसा क्रिएट किया हुआ था दैट इट लुक्ड एक्सट्रीमली रियल। और यहाँ पे स्नेक्स वगैरह थे, एनाकोंडास थे, और यहाँ पे कैपिबारास वगैरह और चीतास थे। और ये वाला जो सेक्शन था, दिस वाज लाइक सॉर्ट ऑफ वेरी डीप इन द फॉरेस्ट, जहाँ पे बहुत सारे लोग नहीं होते। वहाँ की जो वाइल्ड लाइफ थी वो उन्होंने देखा है। जैसे ये आपको कैपिबारा नज़र आ रहा है, यहाँ पे एनाकोंडा भी था, ये चीता आप लोगों को नज़र आ रहा है, और जैसे जो स्नेल्स वगैरह और फ्रॉग्स और जो पॉइजनस इंसेक्ट्स वगैरह थे, उनका ये वाला सेक्शन था। एंड आई थिंक इट्स वेरी अमेजिंग हाउ देयर आर सो मेनी स्पीसीज इन द वर्ल्ड।
और एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि विद देयर बीइंग सो मेनी स्पीसीज इन द वर्ल्ड, ओवर thousands of them, scientists still estimate over 11 species go extinct in 1 hour. तो अगर if you just think about it, अगर 11 species एक hour में extinct होती हैं, then how many species there would be that we don't even know about? और ये सेक्शन स्पेसिफिकली बर्ड्स के बारे में था, डिफरेंट काइंड्स ऑफ बर्ड्स, आउल्स वगैरह। और मुझे आउल्स तो पर्सनली इसलिए भी पसंद है बिकॉज आई एम अ बिग हैरी पॉटर फ़ैन। और हैरी का जो आउल था हेडविग, इट वाज रियली क्यूट, इट वाज अ स्नो आउल। और यहाँ पे इस स्क्रीन पे मैं देख रही थी सारे जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ बर्ड्स थे, और ये रेड टेल्ड हॉक था, एंड दे वर वेरी इंटरेस्टिंग। और ये जो डायनासोर का सेक्शन था, इसके अंदर रिजर्व डायनासोर बोन्स थी, लेकिन सारी जो बोन्स वहाँ पे रखी हुई थी दे वर नॉट रियल, और जो नहीं रियल थी उनके नीचे लिखा हुआ था कि वो रेप्लिका है, एंड वी वर अलाउड टू टच देम एंड फील हाउ दे एक्चुअली फेल्ट। और इवन दो दे weren't रियल, दे फेल्ट एग्जैक्टली द सेम एज द एक्चुअल बोन्स। और जो एक्चुअल बोन्स थी, जो रेप्लिकाज नहीं थी, वो वाली बोन्स थी जो स्पेसिफिकली इस एरिया से उनको मिली थी। और यहाँ पे एक उन्होंने छोटी सी लैब सॉर्ट ऑफ बनाई हुई थी रिलेटेड टू प्लांट ग्रोथ, जो कि आप खुद जाके खुद देख के डेमोन्स्ट्रेट वगैरह कर सकते थे। और ये जो सामने आपको नज़र आ रहा है, ये इन्होंने चॉक से ड्रॉ किया हुआ था, एंड इट वाज सो ब्यूटीफुली ड्रॉन, बहुत प्यारा लग रहा था। और अगर आप यहाँ पे देखें तो इन्होंने हमें इंफॉर्मेशन बुकलेट्स दी हुई थी कि जिस एनिमल को हम देख रहे हैं उसके बारे में हम और ज़्यादा फैक्ट्स लर्न कर सकें, और जो भी एनिमल डिस्प्ले किया हुआ था उसके रिलेटेड इंफॉर्मेशन थी। सो इट वाज रियली नाइस एंड रियली ऑर्गेनाइज्ड एंड रियली फन टू एक्सप्लोर। और ये जो आपको फर कोट्स नज़र आ रहे हैं, ये हाइनास और फॉक्सेस और रैकून्स के फर कोट्स थे, लेकिन इनके बारे में मज़े की बात ये थी कि ये जो चारों फर कोट्स इन्होंने यहाँ पे लगाए हुए थे, दे फेल्ट एग्जैक्टली द सेम, इवन दो दे वर फ्रॉम डिफरेंट एनिमल्स, दे फेल्ट एग्जैक्टली द सेम। रैकून का भी सेम था, फॉक्स का भी सेम था, हाइना का भी सेम था। और फिर इन्होंने लिखा हुआ था कैन यू फील द डिफरेंस इन द कोड, बिकॉज देयर वॉज लिटरली नो डिफरेंस। और ये भी बहुत मज़े की चीज़ थी, जो आप लोगों को मैग्नीफाइंग ग्लास नज़र आ रहा है ना, ये इस तरह घूमता था, और ये जो आप एनिमल देख रहे थे ना, उसका पूरा लाइफ साइकिल आपको दिखाता था। तो आप मैग्नीफाइंग ग्लास को घुमा के आप देख सकते थे कि इस बर्ड का या इस एनिमल का लाइफ साइकिल क्या है। वो शुरू से लेकर आपको एंड तक पूरा लाइफ साइकिल दिखाता था विद इमेजेस एंड विद इंफॉर्मेशन। और इन्होंने इस तरह के केजेस जगह जगह रखे हुए थे विद एक्चुअल एनिमल्स इन देम, लेकिन उसके अंदर स्मॉल एनिमल्स थे लाइक लिजर्ड्स एंड लाइक द लिटिल फ्रॉग्स दैट आई शोड यू गाइस अर्लियर। और यहाँ पे हम लोगों ने रैकून्स की और डिफरेंट इस तरह के एनिमल्स की लाइक फॉक्सेस वगैरह की स्किन भी फील की थी। एक अंकल वहाँ पे बैठे हुए थे एंड ही हैड ऑल द स्किन्स एंड ऑल द फर कोट्स, और हम लोगों ने वहाँ पे जाके फील भी की थी। एंड दिस इज़ अनदर फ्रॉग, और यहाँ पे दिस वाज मोर ऑफ द काइंड ऑफ सवाना, द अफ्रीकन सवाना पार्ट, और इसके अंदर वहाँ के जो एनिमल्स थे वो थे वहाँ के बर्ड्स और एनिमल्स वगैरह। और ये भी बहुत फ़न एक्टिविटी थी। यहाँ पे इन्होंने रिसर्च हेडक्वार्टर्स बनाए हुए थे, आप वहाँ पे जाके बैठे और आपके सामने छोटी सी स्क्रीन लगी हुई थी रिलेटेड टू ऑल द क्लब्स एंड द एक्टिविटीज़ दैट यू कुड जॉइन रिलेटेड टू दिस म्यूज़ियम विद ऑडियोज़ एंड वीडियोज़ उनके बारे में। तो इट वाज रियली इंटरेस्टिंग।
और ये जो जगह थी ये बेसिकली अंडर वाटर वर्ल्ड के बारे में थी, जो अंडर वाटर सारे एनिमल्स वगैरह होते हैं उनके बारे में ये जगह थी। और यहाँ पे आप बैठेंगे और ये आपको डीप सी डाइव के अंदर लेके जाएगा। वो आपको दिखाएगा कि उसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन साइड पे लिखी हुई आ रही थी कि साइंटिस्ट हैव नाउ कम दिस मच फीट अंडर वाटर, और यहाँ पे ये वाले आपको फिशेस वगैरह मिलेंगी, ये वाली स्पीसीज आपको मिलेंगी, और कितने आप अंडर वाटर जाएंगे दैट यू फाइंड कंप्लीट डार्कनेस। It gave you all of the information, or it was so fun to watch and it was a really different experience. और यहाँ पे ऐसी जगहों के सच एज जूज़ और म्यूज़ियम्स वगैरह की गिफ्ट शॉप्स तो ज़रूर होती है। वहाँ पे आप जाके सोवेनियर्स और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के लिए गिफ्ट्स वगैरह ख़रीद सकते हैं। और ये वाली जो गिफ्ट शॉप थी इसके अंदर बहुत सारी वैरायटी थी चीज़ों की, सच एज टी शर्ट्स, गिफ्ट कार्ड्स, टेम्परेरी टैटूज़, की चेन्स, नेकलेसेस, स्टफ्ड एनिमल्स और कैप्स वगैरह भी थी, कप्स भी थे, और म्यूज़ियम से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें थी, स्टोन्स भी थी, और बहुत क्यूट क्यूट की चेन्स भी थी, बुक्स भी थी रिलेटेड टू एनिमल्स, इंसाइक्लोपीडियाज और स्टफ लाइक दैट। तो बस ये था मेरा आज का व्लॉग। आई होप आप लोगों को व्लॉग अच्छा लगा होगा और आप लोगों को कुछ नया लर्न करने को भी मिला होगा। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल देन, अल्लाह हाफिज़।